एज गुजरने के साथ साथ दोस्तों जिन लोगों की नसों में कमज़ोरी आ जाती है या लंबे बीमारी की वजह से नसों में कमज़ोरी आ जाती है, तो वैसे लोगों के लिए ये एक यूनानी की सबसे बेहतर दवा है, हब्बे अज़ारा की है जिसका नाम, और ये नसों के लिए टॉनिक का काम करती है। फालिज, लकवा और इस तरह के जितने भी नसों की बीमारियां हैं, बैक पेन और घुटनों का दर्द, अगर नसों की कमज़ोरी की वजह से हो रहा है तो इसे आप आसानी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मात्र प्राइस 80 रुपये है और ये हर्मस कंपनी की तरफ से आता है। सुबह शाम एक ले सकते हैं या पूरे दिन में एक लिया जा सकता है आसानी के साथ। वीडियो को लाइक करते जाएं और इस तरह के वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।